एक छोटे से हरे भरे पार्क में एक बहुत ही शरारती बंदर रहता था जिसका नाम था चिंकी। चिंकी को हमेशा कुछ ना कुछ मस्ती करने का मन करता रहता था। वो पेड़ों की डालियों पर कूदता फांदता और बच्चों के साथ छुपन छुपाई खेलता रहता था। एक धूप भरी दोपहर में एक बच्चे ने अपना मोबाइल फोन पार्क की लकड़ी की बेंच पर भूल दिया। चिंकी की तेज नजर उस चमकदार चीज पर पड़ी। उसने जिज्ञासा से सोचा, अरे वाह, ये क्या है? कितनी चमकदार और चिकनी है। चिंकी ने अपनी छोटी उंगलियों से फोन उठाया और गलती से स्क्रीन पर टच कर दिया। अचानक रंग बिरंगे कार्टून्स दिखने लगे। चिंकी की आंखें चमक गई और वो खुशी से चिल्लाया, वाह, ये तो जादू है, इसमें छोटे छोटे जानवर नाच रहे हैं। घंटों तक चिंकी उन हंसते गाते कार्टून्स को देखता रहा। उसे भूख भी नहीं लगी, प्यास भी नहीं लगी, बस स्क्रीन पर नजरें टिकी रहीं। धीरे धीरे उसकी आंखें दुखने लगी, सिर भी भारी होने लगा और गर्दन में अकड़न आने लगी। तभी उसने देखा कि एक छोटा बच्चा आंसू पोंछते हुए रो रहा है। वो परेशानी से अपना फोन ढूंढ रहा था। चिंकी को तुरंत एहसास हुआ कि वो कितनी देर से स्क्रीन पर चिपका हुआ है। उसने अपने आप से कहा, अरे यार, मैंने तो खेलना भी छोड़ दिया है। चिंकी ने तुरंत फोन उस बच्चे को वापस कर दिया। बच्चा खुश हो गया और चिंकी को प्यार से धन्यवाद दिया। उस दिन के बाद से चिंकी ने सीखा कि कार्टून्स देखना मजेदार है, लेकिन असली मजा तो पेड़ों पर झूलने में